أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله على بقية الله الأعظم امام حسين علیہ السلام فور عالمی چینل کربلا مقدسہ کے آن لائن ٹرانسمیشن پروگرام معرفت منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف میں آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور ہمارے جتنی بھی ٹرانسمیشنز ہیں ان کو آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں جادو ٹی وی روکو ٹی وی امیزون فائر ٹی وی ایپل ٹی وی اور بہاؤ نگر گجرات ہندوستان میں حسینی چینل کے توسط سے آپ ہمارے نشریات کو ملاحظہ فرما سکتے ہیں اور اس کے علاوہ اگر آپ سوشل میڈیا کے ذریعے سے ہمارے چینل کو اور ہمارے نشریات کو ملاحظہ فرمانا چاہے تو انسٹاگرام فیس بک اور یوٹیوب پہ آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں اور یہ سارے ایڈریس ٹی وی کے سکرین پر موجود ہے انشاءاللہ العزیز آپ وہاں سے ہمارے پروگرامز کو دیکھ سکتے ہیں اس پروگرام میں پروگرام معرفت منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف میں ہماری گفتگو کی محوریت جو ہے وہ حضرت امام زمانہ علیہ السلام ہے۔ البتہ آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ کچھ ایسے مواقع اور کچھ ایسی مناسبتیں وہ بھی آتی رہتی ہے، کوشش کرتے ہیں کہ اس پر بھی گفتگو کی جائے، کیونکہ یہ سارے کے سارے جتنی بھی مواقع ہیں اور جتنی بھی ایام اللہ ہے، اللہ کے دن ہیں، یہ سب کے سب یقیناً امام زمانہ علیہ السلام کے ساتھ ان کا خاص ربط ہے اور ان کے اوپر گفتگو بھی کرتے ہیں اور مختلف مواقع اور شخصیات پر بھی گفتگو ہوتی رہتی ہے۔ البتہ امام زمانہ علیہ السلام سے یقیناً ان چیزوں کا ایک بہت بڑا ربط ہے اور اس کے علاوہ جو زیادہ تر ہماری گفتگو ہے وہ امام زمانہ علیہ السلام کے معرفت کے عنوان سے ہوئی اور کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ العزیز آج کے پروگرام میں اگر ہمارے مہمان تشریف لے آئیں تو انشاءاللہ گفتگو جو ہے وہ ظہور کے عنوان سے ہوگی اور انشاءاللہ العزیز بحث کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے۔ احادیث میں ظہور کی کچھ رکاوٹیں، کیوں ظہور امام زمانہ علیہ السلام نہیں ہو رہا، کیوں امام زمانہ علیہ السلام کی ظہور میں تاخیر ہے، کیوں امام زمانہ علیہ السلام اتنی زیادہ ظلم اور بربریت جو کہ آج کل کی دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں اس کے باوجود بھی امام زمانہ علیہ السلام تشریف نہیں لا رہے، اس کے وجوہات احادیث میں موجود ہے۔ اور مشہور حدیث جہاں پر فرمایا کہ لو کان فیکم عدۃ اہل بدر لقام قائمنا، فرمایا کہ اگر بدر کے برابر کے لوگ آپ میں ہو جائیں تو امام زمانہ علیہ السلام ظہور کر لیں گے۔ بدر کے موقع پر، جنگ بدر کے موقع پر آپ کے علم میں ہے کہ 313 افراد تھے جو کہ اس وقت موجود تھے اور امام نے فرمایا کہ اگر 313 نفر بھی ہو جائے تو امام ظہور کر لیں گے۔ بہرحال آج کے ہمارے معزز مہمان حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا سید میثم مہدی رضوی صاحب ممبئی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، انشاءاللہ العزیز بحث کو آگے بڑھاتے ہیں اور ان کے علم اور معلومات سے استفادہ کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم، آواز غالباً اس وقت ہمیں نہیں آ رہی اور انشاءاللہ العزیز کوشش کرتے ہیں کہ دوبارہ کنٹرول روم سے گزارش ہے کہ وہ دوبارہ رابطہ کریں ہمارے مہمان سے اور انشاءاللہ العزیز مستفید ہو سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قبلہ خیریت سے انشاءاللہ، طبیعت مزاج بخیر ہے؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر، دعائیں آپ کی، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ سب سے پہلے تو امام حسین علیہ السلام میڈیا گروپ کی طرف سے اور امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کی طرف سے آپ کے نہایت ہی ممنون اور مشکور ہے کہ مصروفیات کے باوجود آپ تشریف لائے اور ہمیں خدمت کا یہ موقع فراہم فرمایا۔ شکریہ بہت بہت، مولا سلامت رکھے آپ سبھی کو، الہی امین۔ میں وقت کو ضائع کیے بغیر قبلہ آپ کی خدمت میں سوال پیش کروں گا اور ابھی کچھ دیر پہلے ہم گفتگو کر رہے تھے ظہور امام زمانہ علیہ السلام پر اور کیوں امام کے
कि ज़हूर में ताखीर है। यही सवाल इंशाल्लाह आपकी खिदमत में पेश करते हैं कि ज़हूर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम में ताखीर की वजूहात, इस पर अगर आप रोशनी फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال رسول صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم من مات ولم يعرف إمامي قال رسول صلى الله عليه وآله وسلم जी गालिबन नेट में कुछ मुश्किल है और इंशाल्लाह कंट्रोल रूम से दोबारा कोशिश करते हैं कि इनके साथ इंशाल्लाह दोबारा रابطہ किया जा सके और इंशाल्लाह बहस को आगे बढ़ा सके। बहरहाल चूँकि ज़ाहिर है नेट के मसाइल है और दुनिया में शायद अभी तक उतनी ज़्यादा तरक्की नहीं हुई कि हम आसानी के साथ और बिल्कुल बग़ैर ख़त इत्तेसाल के हम गुफ्तगू कर सकें। इंशाल्लाह उल अज़ीज़ दुनिया जो है वो तरक्की की तरफ जा रही है और जब इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ज़हूर करेंगे तो कहते हैं कि तरक्की जो है वो मज़ीद जो है वो बढ़ जाएगी। बहरहाल दोबारा हमारा रब्ता हो चुका है। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी किबला, सवाल आपकी खिदमत में ये है कि ज़हूर में ताखीर के वजूहात, इस पर आप रोशनी फरमा रहे थे। जी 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام وعلى الطيبين الطاهرين أما بعد فقد قال رسول صلى الله عليه وسلم सबसे पहले तो मैं हुसैनी चैनल मीडिया का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमें दोबारा मौका दिया इमाम ज़माना जलाल फरोज शरीफ बारे में गुफ्तगू करने का। मौला सलामत रखे। अब अगर सवाल है कि ज़हूर इमाम की वजूहात क्या है, ज़हूर देर में होने की, ताखिर में होने की, जी पैगंबर की हदीस है कि पहले तो ये हदीस बयान कर दूँ कि इमाम की मारफत ज़रूरी है। बग़ैर मारफत इमाम के इंसान दुनिया के किसी चीज़ को नहीं समझ सकता। वजूहात तो ज़हूर की ताखिर की बहुत सारी रवायातें बयान की गई हैं। जी वजूहात क्या है कि इमाम इतनी ताखीर से ज़ुहूर फरमाएं, क्या वजह है, उसका रीज़न क्या है। सही, बहुत सही रवायात है, बहुत सारी किताबों में अहदीस मौजूद है। बेशक एक जगह तो खुद आयतुल्ला बहजत अली रहमा अपनी किताब में लिखते हैं कि ताखीर वजूहात इमाम ज़माना ये है कि उसके ज़िम्मेदार खुद मोमिनीन हैं। सही सही, सही। उसके ज़िम्मेदार खुद मोमिनीन है। मोमिनीन के आमाल ऐसे हैं कि इमाम ज़हूर करने में ताखीर कर रहे हैं। जी पूछने वाले ने सवाल किया, आगा मोमिनीन की इसमें क्या ज़िम्मेदारी है कि इमाम के ज़हूर में ताखीर हो रही है। कहा मोमिनीन के आमाल ऐसे हैं कि जिसको देखकर इमाम को बड़ी अज़ियत होती है। अल्लाह अकबर। उन्होंने खुद रिवायत अपनी किताब में लिखा है कि हर शब जुमा इमाम ज़माना तैयार रहते हैं, तैयारी करते हैं कि जुमा का दिन आने वाला है, मैं ज़हूर करूँगा। अल्लाह, मगर कुछ ऐसे अरकान, कुछ ऐसे हमारे आमाल होते हैं जिसकी वजह से इमाम ज़हूर करने में ताखीर करते हैं। पिछले प्रोग्राम में मैंने यही बात कही थी कि जब तक मारफत नहीं होगी जी तो इमाम का ज़हूर नहीं होगा। अगर मारफत हो गई तो ज़हूर इमाम होगा, क्योंकि हमारे आमाल पर सारी बातें डिपेंड हैं। यकीनन इमाम को ऐसे चाहने वाले चाहिए जैसे उनके लश्कर में ऐसे चाहने वाले लोग चाहिए जो बामारिफत हों। सही गुनहगार न हो। इमाम को मीसम जैसे किरदार वाले लोग चाहिए। सुभान अल्लाह। इमाम को अबूजर जैसे किरदार वाले लोग चाहिए। बेशक। इमाम को मिगदाद किरदार वाले लोग चाहिए। इमाम को सलमान किरदार लोग वाले चाहिए। सुभान, जब ही इमाम का ज़हूर होगा। एक जगह आयतुल्लाह बहजत फरमाते हैं कि इमाम ज़ुहूर की ताखीर की सबसे बड़ी वजह है मोमिनीन के गुनाह। सही सही।
मोमिनीन चाहने वालों के गुनाह जो है वो तासीर वजूहात इमाम जमाना में शामिल है। तो बेशक मौला इसीलिए देर में तक जहूर फरमाने की तय करेंगे जब तक मोमिनीन अपने आमाल को ना बदल लें, सही मोमिनीन खुद तैयारी ना कर ले इमाम का जहूर हो तो इमाम के लश्कर में शामिल हो, क्योंकि हमारी खुद अभी ऐसी तैयारी नहीं है कि इमाम आए तो हम उनके लश्कर में शामिल हो सके। बेशक जो बेशक हमारी खुद तैयारी नहीं तो बहरहाल इमाम ज़माना की भी ऐसी पोजीशन है कि वो ज़हूर में ताखिर कर रहे हैं। अब यकीन बाज़ रवायात में बयान किया गया कि खुद इमाम ज़माना तैयार रहते हैं। अब जी उनको भी दुआए नदुबा का जुमला है, जी बहुत सारी चीज़ें दुआए नदुबा में लिखी, जैसे लिखा गया इन तालिबो बेदमिल मकतूल बे करबला, लोग दुआ करते बेशक खून हुसैन का बदला लेने के लिए मौला खुद बेताब है। बेशक इमाम ज़माना खुद पढ़ रहे गैब में बेताब है कि मैं कब ज़हूर करूँ, कब मैं अपना खून हुसैन का बदला लूँ। मगर इमाम तो तैयार रहते हैं, मगर हमारे आमाल ऐसे हैं जिसकी वजह से इमाम दोबारा पढ़ रहे गैब में चले जाते हैं। उसी अल्लाह आयतुल्लाह बैजत ने एक वाक़ा नकल किया उसी में जी कि चाहने वाला जी अस्फहान से आयतुल्लाह बैजत के पास खून में आया, सही वो इमाम का बड़ा सही आशिक इमाम का बड़ा चाहने वाला था। ये वाकया ज़हूर इमाम की ताखिर की वजूहात की बुनियाद पर ये वाकया मैं नकल कर रहा हूँ सही ताकि इससे अंदाज़ा हो सके ताखिर वजूह ज़हूर इमाम क्यों हो रहा है। ये तो आया चाहने वाला आयतुल्लाह बेहजत के पास आके कहा मैं बहुत इमाम ज़माना का मुरीद हूँ, इमाम को रात दिन में याद करता हूँ, रात दिन में दुआएं मांगता हूँ, दुआएं फ़र्ज़ पढ़ता हूँ, इमाम के जहूर की दुआएं करता हूँ। आगा मैं जमकरान भी गया था, वहाँ भी मैंने बहुत दुआएं की इमाम के जहूर की, सही और भी जितने सही मुकद्दस मकामात हैं मैं वहाँ गया जहूर इमाम की दुआ करने। आगा इमाम से मेरी ना मुलाकात हो पा रही है, ना इमाम का जहूर हो रहा है, जी दुनिया जुल्म जोर से भरी जा रही है, तो उसकी वजह क्या है? सही अजब नहीं आयतुल्लाह बेहजत उस शख्स को देख के कहने लगे पहले तुम अपने को बदलो बाद में ज़हूर इमाम की दुआ करना। सही अल्लाह अकबर वो ये समझ रहा था कि मैं बड़ा मोमिन हूँ, मैं इतनी दूर से आया हूँ, हर मकाम मुकद्दस यानी हर मुकद्दस मकाम पे बैठ जाने से कोई बुलंदो मर्तबे वाला नहीं हो जाता है। यकीनन यकीनन कोई पांचों टाइम नमाज पढ़ लेने से या पांचों टाइम कुरान की तिलावत कर लेने से मस्जिद में दिन गुजार लेने से कोई मोमिन नहीं हो जाता है। बेशक मोमिन नमाज पढ़ने वाले तो इमाम के जाने बड़े बड़े नमाजी थे, जी बड़े बिल्कुल बड़े कारी थे, बेशक मगर जब तक किरदार वैसा नहीं होगा जैसा इमाम चाह रहे हैं, सही जब तक हम अपने को वैसा नहीं बनाएंगे तब तक इमाम के जहूर में ताखिर होती रहेगी। क्योंकि यकीनन इमाम आयतुल्लाह बेहजत कहते कि पहले अपने किरदार को बदलो, अपने अंदरूनी बातों को बदलो पहले। सही तुम जाहिर में तो इतनी बड़ी बड़ी बातें तुमने कर डाली, जी मगर मैं देख रहा हूँ कि तुम्हारी दुआ तो खाली तुम जबान से हो रही है जी मगर बाबे इजाबत तक तुम्हारी दुआ नहीं पहुँच रही है। बेशक इमाम तुम्हें भी देख रहे हैं मगर इमाम तुम्हें देख कर पर्दा गैब में गिरिया कर रहे हैं कि अल्लाह तुम्हारे अमाल तुम सही नहीं कर पा रहे हो और मेरे तक जहूर के लिए दुआ कर रहे हो। बेशक तो ये वजूहात है ताखिर जहूर इमाम की, और भी बहुत सारी वजूहात वाकयात नकल किए गए हैं कि आखिर में आयतुल्लाह बेहजत ने एक नोट लिखा था, जी उन्होंने कहा सबसे बड़ी वजूहात है हमारे आमाल। सही जब तक हमारे आमाल इस लायक नहीं हो जाएंगे कि इमाम उसको देखें और जहूर करें जी जब तक इमाम का जहूर नहीं होगा। सही हम सुबह उठते हैं नमाज पढ़ते हैं मगर दोपहर तक हमसे ऐसे गुनाह हो जाते हैं जी जिसको देख के इमाम पर्दा गैब में गिरिया करने लगते हैं, फिर इमाम की जो तैयारी होती है आने के लिए फिर सही इमाम रुक जाते हैं। सही खुद आयतुल्लाह बेहजत फरमाते हैं कि जब तक हम अपने को तैयार नहीं करेंगे तो दुआए फर्ज का पढ़ना भी हमारे लिए बेमाना है। यकीनन बाद जगह लोग दुआएं करते हैं इलाही इलाही अज्जिल अला जहूरुल महदी अलैहिस्सलाम, तो इमाम तो जहूर तो करेंगे जी मगर यह मोमिनीन पर डिपेंड है कि कब इमाम को हमको कब बुलाना है। सही क्या हमारे आमाल ऐसे हैं कि हम दुआ करें इमाम का जहूर हो जाए? तो सबसे बड़ी ताखिर आयतुल्लाह बेहजत कहते हैं कि हमारे आमाल हैं जी जिसको देख कर ये ताखिर बढ़ती चली जा रही है, पर हम दुआ ही करते हैं रात दिन के मौला दुनिया जुल्म जोर से भर रही है, मौला दुनिया में जुल्म हो रहा है, मौला दुनिया में मुसीबतें आ रही हैं, आप जहूर करिए जल्दी,
ये मुसीबत के लिए आप दुआ करें कि मौला आ जाए, आप दिल से जहूरे इमाम की दुआ नहीं कर रहे हैं। सही, बार आयतुल्ला बहजत कहते बाज मोमिनीन अपने फायदे के लिए दुआएं करते हैं जी, कोई मुसीबत आती है तो अल्लाह को याद करते, मुसीबत आती है तो इमाम को याद करते हैं। वाकई वो ये चाहते नहीं कि जहूर इमाम हो, दुनिया तबाह हो जाए, क्योंकि वो जिंदगी ऐसे गुजार रहे होते हैं। बाज लोग रियाकारी करते हैं, बाज लोग दिखावा करते हैं दुआए जहूर पढ़ के, दुआए फर्ज पढ़ के। बहुत सारी बातें ऐसे आयतुल्ला बहजत ने बहुत सारे वाकयात नकल किए हैं, उसी ईरान के शहर की बहुत सारे मोमिनी मोमिनात के वाकया आयतुल्ला बहजत ने नकल किया है कि ताखीर जहूर इमाम खुद इंसान के अमाल हैं। जी, अगर हम आज अपने अमाल को मीसमी अमाल बना लें, आज हम अपने अमान को सलमानी अमाल बना लें, आज हम अपने अमाल को मकदादी अमाल बना लें, तो कल जहूर इमाम हो जाएगा, इमाम के जहूर में देर नहीं लगेगी। अगर जब तक हम अपने अमाल को नहीं बदलेंगे, अपने किरदार को, अपने अफआल को, अपने चाल चलन को, अपने करत को, अपनी रुकू सुजूद को नहीं बदलेंगे, उस वक्त तक इमाम का जहूर होने वाला नहीं है। इमाम के जहूर में ऐसी ताखीर होती रहेगी। अगर वाकई चाहते हैं कि इमाम के जहूर में ताखीर ना हो, इमाम का जल्द से जल्द जहूर हो जाए, तो हमें किरदार मीसमी अपनाना पड़ेगा, हमें ऐसी मारफत पैदा करना पड़ेगी, हमें ऐसा यकीन पैदा करना पड़ेगा, और ऐसे आमाल हमें दिखाना पड़ेंगे। भले इमाम पर्दा गायब है मगर वो हमें देख रहे हैं, हमको ऐसे अमाल पेश करना पड़ेंगे कि इमाम हमारे अमाल देख के खुश हों और जहूर की तैयारी के लिए वापस जहूर के लिए तैयार हो जाए। अगर कहीं ऐसा ना हो कि हम अमाल कुछ पेश कर रहे हैं, हफ्ते के चार दिन हमने अच्छे अमाल पेश किए, आयतुल्ला बहजत कहते हैं कि हफ्ते के चार दिन हमने अच्छे अमाल पेश दिखाए, अपने अमाल को बदला, किरदार को बदला, मगर पांचवें दिन हमारी वही हरकतें रही, तो फिर समझ लीजिए फिर इमाम का जहूर नहीं होगा, ऐसी ताखीर होती चली जाएगी। फिर जो होगा वो हुक्म परवरदिगार आलम होगा, जब हुक्म परवरदिगार होगा इमाम का जहूर होगा दुनिया में। बेशक जी किबला, बहुत अच्छे तरीके से आपने वजाहत फरमाई, और यकीनन मोमिनीन को और यकीनन हम सब की जिम्मेदारी है कि अपने आमाल की दुरुस्तगी करें। बहुत खूबसूरत तरीके से आपने वजाहत फरमाई। अगला सवाल आपकी खिदमत आलिया में अर्ज़ करूँ कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से कुर्ब हासिल, कैसे इमाम से कुर्ब हासिल किया जा सकता है, इस पर भी अगर कुछ वजाहत हो जाए। जी, इमाम ज़माना जलाल फरज शरीफ, जैसे ही पहले आपने सवाल किया जो वजूहात ताखीर वजूहात इमाम ज़माना, एक वजूहात यह है तो ताखीर वजूहात में ही ये कुर्ब है जी। तो हमारा कुर्ब खुलूस के साथ होगा तो इमाम का जहूर होगा, ताखीर नहीं होगी जहूर में। बहरहाल चाहने वाला इमाम की खिदमत में आया, सही, इमाम से आगे बयान करता है जी। ये सब इमाम से रिलेटेड बातें हैं, इमाम ज़माना से जी। क्या मौला मैं कुर्ब हासिल करना चाहता हूँ, चाहे वो अल्लाह का कुर्ब हो चाहे इमाम ज़माना कुर्ब हो, सही, तो उसके लिए उसका रीज़न क्या है। आके इमाम से बयान करने लगा, मौला मेरा पड़ोसी है, बहुत मोमिन है, वो इमाम को याद करता रहता, इमाम के लगता है बहुत करीब है वो जी, इमाम के बहुत नज़दीक है, रोज़ रात दिन इमाम को याद करता रहता है। इमाम को कहा, मौला वो नमाज भी पढ़ता है पाबंदी के साथ पांचों टाइम की। इमाम ने कहा वो जहन्नम में जाएगा। अल्लाह अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। कहा मौला उस वो रोज़ा भी रखता है वो, कहा वो जहन्नम में जाएगा। कहा मौला उसने कई हज भी किए हैं, कहा वो जहन्नम में जाएगा। अब ये पूछने वाला सवाल उस मोमिन की तारीफ करता चला जा रहा है, देखिए कुर्बत कैसे हासिल होगी। पूछने वाला मोमिन की तारीफ मौला से करता चला जा रहा है, मगर इमाम फरमाते चले जा रहे हैं कि तू वो जहन्नम में जाएगा, वो जहन्नम में जाएगा। सही का मौला मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं उसको देखूं कि आपकी बात पे यकीन करूं। अल्लाह आप क्या फरमा रहे हैं, मैं तो उसको अपनी आंखों से देखता हूँ दिन रात, मेरा पड़ोसी है, बड़ा मोमिन है, बड़ा बाकिरदार आदमी है, वो सुबह की नमाज में उड़ जाता है, जोहर की नमाज में उड़ जाता है। मौला ने कहा जो कुछ होता है मगर वो जहन्नम में जाएगा। कल मौला इसकी वजाहत करिए, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। अजब ने इमाम फरमाते हैं कि नमाज पढ़ लेना कोई कमाल नहीं है, सही, रोजा रख लेना कमाल नहीं है, हज कर लेना कोई कमाल नहीं है जी,
इमाम फरमाते हैं वो सब कुछ करता वो अपनी जगह है, मगर वो आज भी लोगों के दिलों में लोगों की हसद रखता है, अल्लाह लोगों के लिए गीबत करता है, लोगों की बुराई करता है, लोगों का हक खाता है, जाहिर में इबादत करता है, तो उसको कुर्ब कहाँ से हासिल होगा? जब इंसान का नफ्स इस तरीके से हो जाएगा, नफ्स जब नजीस हो जाता है, जहन जब नजीस हो जाता है, तो इमाम की क्या खुदा की भी कुर्ब हासिल नहीं हो पाती है। इसलिए इमाम फरमाते हैं बात अगर रिवायात में मौजूद है, जब खुदा नाराज होता है तो रिस्क नहीं छीनता बल्कि सजदे की तौफीक छीन लेता है। इसी तरह जब इमाम नाराज होते हैं, जब इमाम की कुर्बत हासिल नहीं हो पाती है, तो इमाम नाराज होते हैं तो फिर हमें इमाम सिर्फ नाराज में सजदे तो नहीं छीनते, मगर फिर ज़ुहूर इमाम की ताकीद एक बन जाती है जब इमाम नाराज होते हैं। सही। इसमें कुर्बत हासिल करने के लिए इमाम फरमाते हैं कि अपने आमाल वैसे बनाओ तो हमसे कुर्बत हासिल कर सकते हो। बेशक। आने वाले तालिब इल्म इसी कुर्बत के सिलसिले में अगर इजाजत हो तो एक छोटा सा वाकया मैं बयान करूँ। बिस्मिल्लाह। इमाम की कुर्बत कैसे हासिल होगी? जी। चाहने वाला कुम का एक तालिब इल्म था आयतुल्ला बुरजुर्दी, बहुत बड़ी शख्सियत ईरान में गुजरी। जी बेशक। बहुत बड़े मुज्तहिद थे अपने जमाने के। बिल्कुल। उन्होंने एक वाकया नकल किया, एक तालिब इल्म था जी, रात मेरे पास आके पढ़ता था, मुझसे सबक लेता था, दर्स में आता था, बैठता था, रोज मुझसे इमाम जमाना के बारे में सवालात करता था। सही। सवाल करता था, बोले आगा मुझे अगर इमाम से कुर्बत हासिल करनी हो, मैं खुद जमकरान जाता हूँ कि शायद किसी दिन इमाम से मुलाकात हो जाए, शायद किसी दिन इमाम से मुलाकात हो जाए। दर्श में आता था, आगा से सवालात करता था, कहा आगा ऐसी कोई वजह बताइए, कोई ऐसी बात बताइए जिसके वजह से मैं इमाम से कुर्बत हासिल कर लूँ, जमकरान जाके इमाम से मेरी मुलाकात हो जाए। आयतुल्ला बुरजुर्दी अल्लाह करी के रहमत करे, बहुत बड़ी शख्सियत। बेशक। उन्होंने उस तालिब इल्म को एक ही बात कही कि बोले अपने आमाल की हिफाजत करो। सुभानअल्लाह। जहाँ तुम अपने आमाल की हिफाजत करोगे तुम्हें इमाम से कुर्बत हासिल होती चली जाएगी। सही। वो खुद बयान करते हैं कि वो तालिब इल्म रोज जाता था जमकरान, इमाम को देख, शायद इमाम की ज़ियारत हो जाए, शायद इमाम से मुलाकात हो जाए। रोज आता था दर्स में, आगा से कहता था आज मैं जमकरान गया हूँ, आज ही मैंने दुआ की है, और आगा आज मैंने सुबह जो नमाजें पढ़ी ऐसा कोई गुनाह नहीं किया मैंने कि इमाम इससे नाराज़ हों। मुस्तकिल 40-45 दिन ये वाकया ऐसे ही चलता रहा। एक रात ऐसी आई कि इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ से उस तालिब इल्म की मुलाकात हो गई, इमाम से कुर्बत हासिल हो गई। तो ये चीज़ कहाँ से आई? सही। जब एक आलिम दीन ये कह रहा है कि हमको अपना किरदार बदलना है, अपने आमाल की हिफाजत करो, तो जहाँ इंसान अपने आमाल की हिफाजत कर लेगा, कुर्बत तो दूर की बात है, उस वक्त इमाम की इमाम का उसको दीदार भी हो जाएगा, इमाम की ज्यारत भी नसीब हो जाएगी। उसके लिए शर्त आयतुल्ला बुरजुर्दी कहते हैं, उसके लिए शर्त है कि हमको अपने आमाल की हिफाजत करना है। आमाल के बाद नमाज पढ़ा है तो नमाज की हिफाजत करना है, कुरान पढ़ा है सिर्फ नमाज रोजा के नहीं। आयतुल्ला बुरजुर्दी कहते हैं कि अपने आजाओ जवारे को भी हराम कामों से महफूज रखना है। जब सारी चीजें तुम्हारी मुत्तकी हो जाएगी, जाहिरी चीजें भी मुत्तकी हो जाएगी, बातनी चीजें भी मुत्तकी हो जाएगी तो कुर्बत इमाम तो दूर की बात है, हो सकता है इमाम की तुम्हें ज्यारत नसीब हो जाए, इमाम तुमसे मुलाकात खुद करे आके। कुर्बत हासिल करने की तरीके है कि हमको अपने आमाल को देखना है, क्या हमारे आमाल इस लायक है कि हम इमाम की कुर्बत हासिल कर सके। दुनिया की कुर्बत हासिल करने के लिए दुनियादारी में बुलंदी चाहिए, दौलत सर्वत चाहिए। सही। आपके पास पैसा होगा तो आप दुनिया के लोगों से कुर्बत हासिल कर लेंगे, आप बुलंदी पे होंगे, आप सर्वतमंद होंगे, दौलतमंद होंगे, तो ये तो बहुत आसान है, ये तो हो जाएगा। अगर जमाने की इमाम की कुर्बत चाहते हैं, सही, हदीस में रवायात मौजूद है, अगर रवायात कुर्बत इमाम चाहते हैं तो हमको दीनी तरीके से दौलतमंद होना पड़ेगा, बुलंदी हासिल करना पड़ेगी, अपने अपने आमाल की हिफाजत करना पड़ेगी, अपने किरदार की हिफाजत करना पड़ेगी, हमें अपने को जाहिरी और बातनी तरीके से मुत्तकी और परहेजगार बनना पड़ेगा, जब इमाम की कुर्बत हासिल हो सकती है। बगैर इसके कुर्बत इमाम हासिल करना हमारे लिए बेमाना है। जबान से इमाम का आवाज देते रहेंगे उससे कोई फायदा नहीं है, जब तक दिल की गहराइयों से खुशू के साथ
नफ्स पाक और जहन पाक के साथ जब तक इमाम को याद नहीं करेंगे इमाम की कुर्बत नहीं हासिल हो सकती। बहुत सारे वाकयात कुर्बत इमाम के बहुत सारे, एक तालिब इल्म था जी, वो भी इस तरीके से रोज जमकरान जाता था। यह कुर्बत इमाम के वास्ते है, मैं मोमिनीन हवाला चाहेंगे तो मैं हवाला ही पेश कर सकता हूँ, मैंने ये वाकया कहाँ से पढ़ा हुआ है। सही। तो ये तालिब इल्म रोज जाता था कुर्बत इमाम हासिल करने की। देखिए कुर्बत तौफीक इलाही पे शामिल हाल रहेगी तो कुर्बत हासिल होती है। बेशक, सुभान अल्लाह। अगर हम कुर्बत हासिल करना है इमाम ज़माना की, हमारा जहन नफ पाक होना चाहिए। अब हम जा रहे हैं इमाम जमकरान मसलन जा रहे हैं इमाम मस्जिद जमकरान, इमाम की कुर्बत हासिल करना है, ऐसे आमाल करना है। अगर रास्ते में कुछ ऐसे हमारे साथ काम हो जाए तो कुर्बत की तो दूर की बात है, इमाम मुलाकात भी नहीं करेंगे कभी की। बेशक बेशक। इसलिए बाद हदीसों में लिखा है अगर कोई नेक काम करने के लिए आप जा रहे हैं जी, तो आपके आज़ाओ जवारे भी पाक होने चाहिए, आपका जाहिर बातिन भी पाक होना चाहिए, जब ही आप हासिल कर सकते हैं। तालिब इल्म बड़ी मुश्किलात में था, इमाम से मदद मांगने के लिए रोज जमकरान जाता था जी। तो इमाम भी उसी की मदद करते क्योंकि इमाम हमारे बातिन से वाकिफ है। इमाम सही हमारे दिल की गहराइयों को इमाम जानते हैं, हम क्या सोच रहे हैं, बेशक क्या कर रहे हैं, हमारे दिल में क्या है, इमाम सब जानते हैं यकीनन। वो लड़का तालिब इल्म में जमकरान जाता था यही कि इमाम से कुर्बत हासिल हो, इमाम से कुछ सवालात कुछ जवाबात करना है मुझे। 40वें दिन उसकी ज़ियारत इमाम ज़माना अब्दुल्ला फरोज शरीफ से होगी। सुभान अल्लाह। ये कहाँ से हुआ? ये वही से हुई कि उसने अपने आमाल की हिफाजत की, उसने अपने किरदार की हिफाजत की, अपने को पाक साफ रखा उसने, जो वो काम करता था उसको हिफाजत के साथ उसकी हिफाजत करता था। अगर हम नमाज पढ़ रहे हैं मस्जिद में जाके और बाहर आके किसी की गीबत करे तो नमाज तो कोई बेमाना हो गई। हम जिस जबान से हम गीबत कर रहे हैं उसी जबान से हम दुआ कर रहे हैं, या साहिबुल जमान या अपना लहसन लश्करी जी, तो कहाँ ये अपना लहसन लश्करी आएंगे, क्योंकि हमारी जबान पाक नहीं हुई है। हम कुरान पढ़ रहे हैं, मोमिनीन की दिलाजारी कर रहे हैं उसी जबान से, जिस जबान से कुरान पढ़ रहे हैं। सही। हम दुआएं पढ़ रहे हैं जिस जबान से, उसी जबान से किसी को हम गालियां दे रहे हैं जी। हम कोई तो ज़ियारात पढ़ रहे हैं उसी जबान से दूसरी मोमिनीन को अजियत दिल आज़ादी कर रहे हैं। तो यही से अंदाज़ा हो सकता कुर्बत हासिल करने के लिए बातिन भी पाक होना चाहिए और ज़ाहिर भी पाक होना चाहिए। जब ये दोनों पाक नहीं होगा तो इमाम की कुर्बत नहीं हासिल होगी। इसीलिए बातिन भी पाक था और ज़ाहिर भी पाक था। इसीलिए हुसैन ने आवाज दी थी कि एक रात की मोहलत चाहिए, कोई मेहमान आने वाला है। इमाम उसके बातिन को भी समझ रहे थे, उसके जाहिर को भी समझ रहे थे और ऐसा इस्तकबाल किया। खाली हुसैन आगे नहीं आया इस्तकबाल के लिए, आवाज दी अकबर तुम भी आओ, अब्बास तुम भी आओ। जिसके लिए अकबर और अब्बास और हुसैन इस्तकबाल के लिए आ जाए तो सोचिए उसका मर्तबा कितना होगा। उसका बातिन और जाहिर पाक था इसीलिए उसे हुसैन की कुर्बत नसीब हुई। इसी तरह इमाम जमाना का भी है, अगर जिसका बातिन और जाहिर पाक होगा तभी उसको इमाम की दीदार नसीब होगा और इमाम की ज़ियारत नसीब होगी। बगैर जाहिर और बातिन पाक के ना इमाम का दीदार हो सकता है ना इमाम की कुर्बत हासिल हो सकती है। अगर इमाम का दीदार करना है, अगर इमाम की कुर्बत हासिल करना है तो हुर की जिंदगी को पढ़ना होगा, हुर की जिंदगी की सवाना हयात को पढ़ना होगा कि उसका जाहिर भी पाक था बातिन भी पाक था। अगर जाहिर पाक बातिन पाक ना होता तो हुसैन एक रात की मोहलत न मांगते। तो जिसका जाहिर और बातिन पाक होता है हुसैन उसके इस्तकबाल के लिए आगे आ जाते हैं और गले से लगाते हैं और उसको कहते हैं कि तू दुनिया में भी आज़ाद है और आखिरत में भी आज़ाद है। इसी तरीके से कुर्बत इमाम ज़माना के लिए भी है, अगर हमारा जाहिर और बातिन हमारा पाक हो तो हम भी इमाम से इस तरीके से कुर्बत हासिल कर सकते हैं। इमाम हमें गले लगाएंगे और इमाम भी हमारे लिए दुआ खैर करेंगे कि परवरदिगार तुझे जजाए खैर दे और तुझे जन्नत में बुलंद मकाम अता करे। जी बहुत अच्छी तौज़ीह क़िबला आपने फरमाई और ईमान को ताज़ा करने वाली गुफ्तगू थी यकीनन। बस एक सवाल क़िबला मज़ीद आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ, तकरीबन हमारे पास टाइम है 10 मिनट का। ज़ाहिर है कि ज़हूर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के लिए दुआ की
ताकीद की गई है कि ज़्यादा से ज़्यादा इमाम के ज़हूर के लिए हम दुआ करें। इसी उनवान से एक सवाल आपके खिदमत में अर्ज़ करूँ कि क्या इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ज़हूर के लिए हमारी दुआओं के मोहताज है, इस पर भी अगर एक वजाहत हो जाए। जी, क्या इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ज़हूर के लिए हमारी दुआओं को मोहताज है? जी, पहली बात तो यह है कि इमाम और मासूमीन हमारी दुआ कोई मोहताज नहीं है। सही, हम दुआओं के मोहताज है, इमाम हमारी दुआओं के मोहताज नहीं है। हमें ज़रूरत है उनको, उनको हमारी ज़रूरत नहीं है। बेशक, हमें उनकी ज़रूरत है और इमाम हमारी दुआओं क्या मोहताज हो। इमाम खुद पर्दा गैब में रह के हर जुमा के दिन तैयार रहते हैं, दुआ करते हैं, शायद इस जुमे परवरदिगार मुझे इजाज़त दे दे, मैं बाहर निकल के खून हुसैन का बदला लूँ। तो हम इमाम की दुआ के मोहताज, इमाम हमारी दुआ के मोहताज नहीं है। हमारी ज़िंदगी उनके तवस्सुल से आगे बढ़ेगी, उनकी ज़िंदगी हमारे तवस्सुल से आगे नहीं बढ़ेंगे, क्योंकि वो अव्वलो ना मोहम्मद, आखरो ना मोहम्मद, कुल्लो ना मोहम्मद, वक्त ना मोहम्मद हैं। वो उस घराने के लोग हैं, वो किसी की दुआओं के मोहताज नहीं हैं, हम उनके मोहताज। बगैर अगर हमने उनको नहीं माना तो हमारी ज़िंदगी बेकार हो जाएगी, नाऊज़ु बिल्लाह, इमाम की ज़िंदगी बेकार नहीं होगी, क्योंकि वो ऐसे घराने के लोग हैं कि परवरदिगार आलम का साया उनके ऊपर है। कभी परवरदिगार उनके लिए आयतें भेजता है, कभी कहता है लौला का लमा खलक तो लफला, हमने एक कायनात उनके लिए बनाई है, कभी आयत तथहीर उनके लिए भेजता है, कभी कौन सा सूरह परवरदिगार, तरह तरह की आयतें उन पर नाजिल करता है। तो जिनके लिए परवरदिगार इतना मेहरबान हो, तरह तरह की कुरान की आयत उनकी शान में खूबसूरत आयतें नाजिल कर रहा हो, दुआएं भेज रहा हो उनकी शान में, तो वो हमारी दुआ के मोहताज कहाँ से हो सकते हैं? हम उनकी दुआ के मोहताज हैं। वो बाबुल, अगर हमें कोई चीज़ की ज़रूरत है तो हमको इमाम के वसीले से दुआ करके हम मांग सकते हैं। इमाम हमारी दुआ के जरिए कोई चीज़ नहीं मांग सकते, इमाम हमारी दुआओं के मोहताज नहीं है, इमाम को किसी की दुआ की ज़रूरत नहीं है। अगर इमाम दुआओं के मोहताज होते तो करबला में हुसैन ऐसे ही नहीं जंग लड़ रहे होते, ऐसे ही फतेह हासिल नहीं कर गए होते। आपने रवायात में पढ़ा होगा, अगर इमाम को हमारी ज़रूरत होती तो करबला में बहुत सारे लोग इमाम की मदद के लिए आए, मगर इमाम ने सबको वापस कर दिया, कहा ये मेरा इम्तिहान है। सही, बेशक इमाम अकेले जंग करते रहे। वो तो इमाम ज़माना एक रवायत है, आयतुल्लाह अल्लामा मजलिस अली रहमा के वालिद की किताब है काफिलु ज़ियारा। सही, उसमें उन्होंने एक रवायत बयान की है, किसी ने उनसे सवाल किया क्या हम जो रोज़ दुआ करते हैं ज़हूर इमाम के बारे में, जी तो क्या बगैर दुआ के क्या इमाम का ज़हूर नहीं हो सकता? सही, यानी इसका मतलब ये निकाला गया है कि शायद इमाम ये चाह रहे हैं कि मोमिनीन दुआ करे तो मैं ज़हूर करूं। जी। तो आयतुल्ला अल्लाह मजलिसे के वालिद साहब कहते हैं कि ऐसी बात है ही नहीं, इमाम किसी की दुआ के मोहताज नहीं है। सही, तो दुआ ऐसे ही रखी गई कि हम याद करते रहे इमाम को, कि हमारे जहन में रहे कि हम दुनिया में तो हैं मगर हमारी निगरानी भी कोई कर रहा है पर्दा गैब में बैठ के, हमारी कोई निगरानी कर रहा है, हमारे अमाल की कोई निगरानी कर रहा है, कोई हमें देख रहा है कि हमारे अमाल कैसे हो रहे हैं। इमाम को कभी दुआ की ज़रूरत नहीं है, इमाम कभी दुआ के मोहताज नहीं, बल्कि हम खुद ही दुआ के मोहताज हैं, उनके वसीले से हमारी ज़िंदगी अच्छी से गुजरे। इमाम को दुआ की ज़रूरत नहीं है, दुआ इसीलिए रखी गई है ताकि हम पाक साफ रहे, हाजिर और नाजिर रहे हैं कि एक इमाम हमारा पर्दा गैब में मौजूद है जिसकी निगाह हमारी तरफ है, हमारे आमाल की तरफ है, वो भी हमको देख रहे हैं वहाँ बैठ के कि हम हमारे दिल में क्या चल रहा है, हमारे दिमाग में क्या चल रहा है। उन्होंने कहा कि ये गलत फहमी है, इसको जहन से निकाल दिया जाए। सही। ये इमाम की दुआ, हमारे दुआ के इमाम मोहताज हैं, इमाम हमारी दुआ के मोहताज तो नहीं है बल्कि हम इमाम की दुआ के मोहताज हैं। इमाम के वसीले से हमको ज़रूरत है कि हमारी ज़िंदगी अच्छी हो जाए, अगर उनके वसीले से हम दुआ करेंगे तो खुद इमाम हम ज़ियारत कर सकेंगे, और हम खाली इमाम के ज़रिए दुआ कर दुआ तो करते रहते हैं, इलाही इलाही अज्जिल अला ज़हूरी, मगर हमारी तैयारी ऐसी है जो इमाम आएंगे। बाज रवायात में तो ऐसे ऐसे बयान दिया है कि इंसान अगर उसका मुताला करे रवाटे खड़े हो जाएंगे। इमाम की दुआ तो करते हैं मगर अभी अपने गिरेबान में देखा है कि हमारी तैयारी क्या है इमाम को बुलाने की। बेशक दुनिया के बड़े आदमी को बुलाने के लिए हम इतना एहतमाम कर लेते हैं,
जी अपने लिबास को सही कर लेते हैं, अपने किरदार को सही कर लेते हैं, अपने घर को सही कर लेते हैं, सारा मेंटेन कर देते हैं, जमीन से लेके फर्श, बेड तक, बेड से लेके सोफे तक सब सही कर लेते हैं कि कोई बड़ा आने वाला है कहीं से कुछ गलती ना दिखे, कोई चीज़ गंदी ना दिखे। तो ज़हूर इमाम के लिए भी यही है कि इमाम का ज़हूर चाहते हो तो अपने नफ्स की कमरे को पाक करके रखे, जिस अंदर जो जो चीज़ भरी हुई है, जो गंदगी भरी हुई है उसको साफ रखे। दुनिया वाले ज़ाहिरी चीज़ को देखते हैं, बड़े बड़े लोग घर को देखते हैं, ज़ाहिरी घर को देखते हैं कैसा घर बना हुआ, कैसा फर्श बना हुआ है, मगर जो आसमान वाले होते हैं, जो अल्लाह वाले होते हैं, वो नफ्स के फर्श को देखते हैं, नफ्स के अर्श को देखते हैं, जहन के फर्श को देखते हैं, जहन के अर्श को देखते हैं, उसका जहन नफ्स का फर्श कैसा है, उसका जहन का फर्श कैसा है, उसके बाद वो जाहिर करते हैं। जो इमाम है वो हमारे बातिन को देखेंगे, हमारे जाहिर को नहीं देखेंगे। दुनिया वाले जाहिर को देखते हैं और अल्लाह वाले बातिन को देखते हैं। ज़हूर इमाम की दुआ, हम इमाम हमारी दुआओं के मोहताज नहीं है। इमाम क्या कोई भी नबी हमारी दुआ के मोहताज नहीं, कोई भी इमाम हमारी दुआ के मोहताज नहीं है, बल्कि हम उनकी दुआओं के मोहताज हैं। हम दुआ करते हैं, हम सारी चीज़ देख रहे हैं दुनिया में, उनके वसीले से दुआ करते हैं, अपनी मुश्किलात दूर करते हैं। हमने कभी ये नहीं सुना कि इमाम ने कहा कि नहीं तुम दुआ करो तो हम आए, तो हमारे दुआ करने से इमाम नहीं आने वाले। तो हुक्म परवरदिगार जब होगा, जब हमारे अमाल ऐसे होंगे, जब ही इमाम का ज़हूर होगा, तो इमाम हमारी दुआओं के मोहताज नहीं है, बल्कि हम खुद इमाम की दुआओं के मोहताज हैं। और हम दुआ करते हैं सिद्क दिल से, खुजू खुशू के साथ, अपने पाक नफ्स के साथ, अपने पाक जहन के साथ, परवरदिगार आलम मोहम्मद आल मोहम्मद के सदक़े में ज़हूर इमाम में ताखीर फरमाए। इलाही आमीन, इलाही आमीन। किबला अल्लाह आपके तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए। बहुत अच्छी गुफ्तगू आपने फरमाई, तकरीबन कुछ टाइम है 3-4 मिनट, अगर मोमिनीन के लिए कोई पैगाम है इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के उनवान से, तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के ज़रिए से मोमिनीन समात फरमा रहे हैं, अगर कोई पैगाम है तो बिस्मिल्लाह कीजिए। मोमिन मोमिनात को यही पैगाम हम देना चाहते हैं कि ज़हूर इमाम के लिए दुआ करें, मगर दुआ जब ही कबूल होगी जब हमारे आमाल वैसे होंगे। बेशक जमाना पूरा अशोक होता जा रहा है, हमको मारफत के साथ दुआ करनी है, यकीन के साथ दुआ करनी है कि इमाम का ज़हूर हो जाए। ये दुनिया जुल्म जोर से भर जा रही है, लोगों को सुकून मिले। बहरहाल अगर दुआ भी करें, मोमिनीन से ये एक मुझे एक ही ये नसीहत करना है, वसीयत है कि नसीहत है कि जब तक जिंदा रहें, मारफत के साथ जिंदा रहें, सीरत अहले बैत पर चढ़ते रहें, किरदार अहले बैत पर चढ़ते रहें, अफकार अहले बैत पर चढ़ते रहें, वाकयात अहले बैत पर अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। ये सब चीज़ें अगर मोमिनीन आजमा अपना लेंगे तो ज़िंदगी में कभी नाकाम नहीं होंगे, उनकी आखिरत भी अच्छी हो जाएगी, दुनिया भी अच्छी हो जाएगी। पर ये नज़र में रहे कि हम जिस दुनिया में रह रहे हैं, इमाम तो 9वें 11वें इमाम तो शहीद हो गए, चले गए दुनिया से, मगर ये जहन में रहे कि एक बार हमारा इमाम पर्दा गैब में है जो हमारी निगरानी कर रहा है। अगर वो हमसे अलग हो गया, क्योंकि वो हमारे शहर रख से ज़्यादा करीब है, अगर वो हमसे अलग हो गया तो हमारी दुनिया भी तबाह हो जाएगी, आखिरत भी तबाह हो जाएगी। इसीलिए चाहिए परवरदिगार से सीरत अहले बैत पर चलने की तौफीक इनायत फरमाए हमें, ताकि हम अहले बैत सीरत पर चलें और उनके बताए हुए रास्ते पर चलें, ताकि हमारी दुनिया भी आसान रहे, हमारी कब्र भी आसान रहे, हमारी बरज़ख भी आसान रहे, हमारी सिरात भी आसान रहे, सारी चीज़ आसान रहे। क्योंकि मैं इसीलिए ये चीज़ बयान कर रहा हूँ क्योंकि हमारा सरमाया यही अहले बैत है। अगर ये हमारी सारी बातें कबूल कर लेंगे तो हमारी दुनिया भी सुधर जाएगी, हमारी आखिरत भी बन जाएगी। क्योंकि सैयद सज्जाद के पास एक चाहने वाला आके गिरिया करता है, मौला के पास एक चाहने वाला आया, देखा मौला सज्जाद गिरिया कर रहे हैं, अजब नहीं, से पूछने वाले ने पूछा मौला आप क्यों रो रहे हैं। अल्लाह अकबर, अजीब जुमला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम कहते हैं। मोमिनीन को समझना चाहिए, बातें वाकयात अहदीस कुरान रिवायात सुनना कोई कमाल नहीं है, उस पर अमल करना कमाल होता है। चाहने वाले जब कहा मौला आप क्यों रो रहे हैं, अजब नहीं, मौला सज्जाद कहते हैं अरे मेरे नाना के सहाबी, मैं कब्र को याद करके रो रहा हूँ, कब्र की पहली रात को याद करके रो रहा हूँ। अल्लाह अल्लाह। अब आप सोचिए, एक मासूम इमाम जिसका घराना जन्नत का मालिक हो, जिसके पूरे घराने कौसर के मालिक हो, वो अश्क बहा रहा है कब्र की मंजिल को याद करके, तो मासूम है जिसको कोई चीज का वो नहीं है,
तो हमें अपने गिरेबान में झांक के देखना चाहिए कि जब मासूम कब्र को याद करे घबरा के रो रहा है, तो हमारे अमाल को भी हमें ऐसा बनाना चाहिए कि हमारी कब्र की मंजिल आसान हो। इमाम सज्जाद कहते हैं कब्र की पहली रात की तैयारी करके आया आना। अब इमाम सज्जाद रो रहे हैं तो हमें भी इस तरीके से अमाल करना चाहिए कि कब्र की पहली रात हमारी अच्छे से गुजर जाए। वाकुरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। क़िबला अल्लाह आपके तौफीकात खैर में इजाफ़ा फरमाए। आपके नहायत ही ममनून और मशकूर है कि आप तशरीफ़ लाए और नहायत ही मुहिम नुकात पर आपने इशारा फरमाया। मौला आपको सलामत रखे। करबलाए मुकद्दसा में आपकी तरफ से नायब ज़ियारा और दुआगो हैं और इन्हीं कलमात के साथ आपसी भी इल्तिमा से दुआ करते हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ फिर किसी और जलसे में आपकी खिदमत में रहेंगे। फ़ी अमानिल्लाह, खुदा हाफिज़। जी बहुत अच्छी गुफ्तगू फरमाई हुज्जतुल इस्लाम अल मुस्लिमीन अली जनाब मौलाना सैयद मीसम मेहदी रिजवी साहब ने। और जो गुफ्तगू की इन्होंने जो गुफ्तगू हुई उसका खुलासा यही है कि हमें अगर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़हूर के लिए अपने आप को ये कह रहे हैं कि हम ज़हूर मुंतज़िरान ज़हूर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम है, तो कम अज़ कम अपने आमाल को दुरुस्त करना पड़ेगा। तो ये बात यकीनन हक है और यकीनन इस मौजू पे हमें ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए और सोचना चाहिए कि हम रोज़ाना गुनाहें करते हैं और गुनाहें इस कदर ज़्यादा है कि यकीनन बास तो हमारे काउंट और हमारे शुमार से भी आगे हैं। चूँकि हम लोग जब गुनाह करते हैं तो उसको शुमार तो नहीं करते, और बस अवकात तो ऐसा हो जाता है इंसान के जब गुनाह इंसान करने शुरू कर देता है तो बस दफ़ा बड़ी गुनाहें भी फिर इंसान को छोटे छोटे गुनाह जो है वो नज़र आते हैं। तो ये है कि सबसे पहले मुकदमा इंसान परहेज़ करे कि गुनाह के मुकदमे की तरफ ही ना जाए। गुनाह के मुकदमे की तरफ इंसान जाएगा तो ज़ाहिर है कि फिर एक गुनाह इंसान छोटे सतह की गुनाह कर लेगा और फिर उसी से वो बढ़ते बढ़ते बड़े गुनाहों की तरफ चला जाता है। तो इसे इंसान का दिल जो है वो मुर्दा हो जाता है, और जब इंसान का दिल मुर्दा हो जाए तो यकीनन वो ना तो अहले बैत की मोहब्बत अपने दिल में रख सकता है। ज़बान से कहता रहेगा बंदा खुदा कि मेरे दिल में बड़ी मोहब्बत है अहले बैत की, मैं अहले बैत के लिए सब कुछ कर सकता हूँ, लेकिन ये मोहब्बत जो है वो ज़बानी मोहब्बत होती है, कल्बी मोहब्बत नहीं होती। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इंसान के एतिकादात उनके आमाल से नुमाया होते हैं। इस जुमले का क्या मकसद है? मकसद ये है कि इंसान बाज़ दफ़ा अपने मुँह से ज़्यादा अदा करने वाला होता है, मैं ये ऐसा अकीदा है मेरा वो अकीदा है, लेकिन आप देखते हैं कि आमाल में वो बिल्कुल जो है वो सुस्त है। तो आप यकीन जाने कि ये शख्स जो है अकीदे में भी सुस्त है। इंसान जब आमाल अपने आज़ा व जवाहिर से अंजाम दे रहा है, ये काम आसान है, वो अंदर से इंसान अपने आप को पुख्ता करना वो काम मुश्किल है। इस पर आप ज़रा गौर कीजिए कि सामने जो हम जो काम अपने आज़ा और जवाहिर से अंजाम देते हैं ये आसान है, जो अंदर से इंसान है ना अपने इर्तिकाद में पुख्तगी करना ये काम मुश्किल है। तो जो इंसान अपने ज़ाहरी उसके छोटी सी जो उसके आमाल है वो आमाल में ही बेचारा नहीं कर सकता, तो अंदरूनी वो तो सोच विचार और पता नहीं किस कदर इंसान अकीदे में आगे हैं और किस कदर अपने अकीदे में पुख्ता है, तो वो तो नहायत मुश्किल काम है। अकायद में पुख्तगी के लिए ज़ाहिर इलम की ज़रूरत होती है, बहुत सारे वसाइल की। तो अर्ज़ ये है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के ज़हूर के लिए दुआ करनी चाहिए, और आखिर में वही दुआ करते हैं जो कि हमेशा हम करते रहते हैं। अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलीयकल फ़रज।